मानव जीवन कई महत्वपूर्ण विषयों से जुड़ा हुआ है हुनर भी मानव जीवन के महत्व को सुशोभित करता है अगर यह कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी कि हुनर की आग में ही तबकर व्यक्ति का व्यक्तित्व निखरता है प्रचारित होता है आज हम बड़े परिश्रम से सफलता की कसौटी पर खड़े उतरे अचलपुर तहसील के ग्राम गौरखेड़ा कुंभी के मूर्तिकार अरविंद सोनोने की कहानी आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं जिसे मां द्वारका माई के आशीर्वाद ने भगवान में जान डालने का हुनर दे दिया है और आज अरविंद अपनी सहचारिणी रोशनी के नेतृत्व में नारी शक्तियों के सहयोग से हजारों हजार बड़ी छोटी भगवान की मूर्तियां को बनाकर उनमें जान डाल देता है अरविंद सोनोने द्वारा बनाई गई मूर्तियां अचलपुर तहसील सहित आसपास के तमाम ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में पसंद की जाती है मूर्तियों में जान भरने के हुनर ने अरविंद सोनोन ने को उत्कृष्ट मूर्तिकार की संज्ञा से लोकप्रिय बना दिया है विदरब न्यूज़ की पैनी नजर जब ग्रामीण क्षेत्रों के दौरे पर थी उसी वक्त हम परतवाड़ा गौरखेड़ा रोड पर स्थित एक जगह भगवान श्री गणेश की मूर्तियां निर्माण होती दिखाई दी एक से बढ़कर एक सुंदर मूर्तियों को देख हमारे मन में उन मूर्तियों में जान डालने की कला से अवगत होने की जिज्ञासा उत्पन्न हुई तब वहाँ मौजूद मूर्तियों में रंग भरते हुए सुंदरता प्रदान करने में लीन अरविंद की पत्नी रोशनी और उनके साथ काम करने वाली बहुत सी नारी शक्तियों को देख हम हतप्रभ रह गए हमारे पूछने पर रोशनी ने बताया कि पति अरविंद के मार्गदर्शन में हम सब मिलाकर मूर्ति निर्माण में व्यस्त रहते हैं हमारी मूर्तियों को अच्छी खासी डिमांड होने से क्षेत्र की कई महिलाओं को हमने रोजगार उपलब्ध करवाया है पति अरविंद को उनकी माता द्वारका बाई से सुंदर मूर्तियों के निर्माण का हुनर प्राप्त हुआ है उन्हें देखकर मुझे भी मूर्तियों को सुंदर बनाने की कला आ गई मेरे मायके में भी हमारा सानिध्य मूर्ति निर्माण क्षेत्र से जुड़ा हुआ था यह मेरे पति के हाथों के हुनर का ही कमाल है कि आज हमारे द्वारा निर्मित मूर्तियों की डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है मेरे पति का नाम पूरे क्षेत्र में एक उत्कृष्ट मूर्तिकार के रूप में प्रचलित है जानकारी हासिल करते करते मूर्तिकार अरविंद सोनो ने भी अपने मूर्ति निर्माण जगह पर पहुंचे उन्होंने भी हमसे काफी देर तक गुप्तगु करते हुए अपने सफल होते जीवने के सफर की कहानी विशद की बताने का तात्पर्य केवल इतना ही है कि अपने हुनर से इंसान भगवान में भी जान डाल देने की महारत हासिल रखता है और यही हुनर उसके व्यक्तित्व का परिचय होता है हा व्यवसाय आमचा खूप जुना आहे आई वडिलांपासून आई लहानपणी आम्ही असताना शाळा शिकत होतो तेव्हा आई मातीच्या मूर्त्या बनवत होती गणपती बैल पोड्याचे महालक्ष्मीचे मुखवटे अशा प्रकारे आम्ही शाळा शिकत होतो तेव्हा आई लहानपणी खूप बनवत होती आणि तेव्हा आम्हाला पण आवड होती या मूर्तीच्या व्यवसायाची नंतर आम्ही मी बी एस सीला गेलो आणि मग माझं शिक्षण मला सोडावं लागलं काही कारण असतं घरातली परिस्थिती अडचणीची होती बहिणी होत्या त्याच्यामुळे आम्ही आमचा व्यवसाय हा हाती घेतला शिक्षण सोडून दिलं आणि हा व्यवसाय एक आमचा रोजगार उपलब्ध झाला याच्यामुळे आणि सोबत मला पत्नीची साथ मिळाली त्याच्यामुळे ह्या व्यवसायावर अजून भर आली भर टाकली आम्ही आणि नंतर हा व्यवसाय पुढे अजून वाढत चालला आम्ही पहिले लहानपणी म्हणजे मी जेव्हा सुरुवात केली शाळा सोडल्यावर तेव्हा छोट्या छोट्याच मूर्त्या बनवत होतो पण आता ह्या मूर्त्या आम्ही मोठ्या मोठ्या बनवायला लागलो आहे रोजगार उपलब्ध होत आहे आम्हाला पण होत आहे दुसरं काही पर्याय नाही आमच्याला मूर्तीशिवाय आणि अशा प्रकारे आम्ही आमचा व्यवसाय पुढे नेत आहोत छोट्या मूर्त्या बनवण्यापासून आम्ही सुरुवात केली नंतर आम्ही मग मंडळांची आमच्याकडे मंडळी यायला लागली नंतर त्यानंतर आम्ही मग मोठ्या मूर्त्या बनवायला सुरुवात केली त्या मूर्त्या दूरदूरपर्यंत चिखलदरा धारणी परतवाडाच्या आजूबाजूचे जे जेवढे गाव आहेत या गावामध्ये मंडळात मंडळे यायला लागली नंतर त्या मूर्तींची डिमांड वाढली मोठ्या मोठ्या मूर्त्या आम्ही तयार करायला लागलो आहोत पंकज साबोके साथ जयकुमार घिया विदर्भ न्यूज अचलपूर